मिस्टर महावीर जी, आपको कोई तहे दिल से याद किया है? कृपया करके अपना जरा सा टाइम निकालिए और कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर महावीर, प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर महावीर, आपसे कोई बहुत ही जरूरी बात करने के लिए आपको कॉल किया है। कृपया करके अपना थोड़ा सा समय निकालिए और अपना कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर महावीर, प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर महावीर, आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। महावीर जी, कृपया करके अपना समय निकालिए और जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए।